మన నరేంద్ర మోడీ గారి కుడిముజం అప్రచాణిత్యుడు ది ఐర్న్ మ్యాన్ ఆఫ్ ఇండియా దేశాన్ని కాపాడుతుడు మన కేంద్ర హోంమంత్రి గారు ఇప్పుడు హెలికాప్టర్ దిగారు వేదిక మీద ఉన్న గౌరవ పెద్దలందరికీ నమస్కారం అటు చైనా పాకిస్తాన్ ఉగ్రవాదం నుంచి దేశాన్ని కాపాడుతుండు ఇటు బియ్యం ఇచ్చి పేదలను ఆదుకుంటుడు అటు ధర్మాన్ని రక్షిస్తుడుకైక వ్యక్తి నరేంద్ర మోడీ పొద్దుగాల నాలుగు గంటలకు చేస్తాడు సూర్య నమస్కారం పెట్టి పూజ చేస్తాడు పనిచేసి చేసి రాత్రి పన్నెండు గంటలకు పని మళ్ళీ పొద్దుగాల నాలుగు గంటలకు వేసి పనిచేస్తాడు ఎవరు ఎవరి కొరకు చేస్తుడు ఆయన కుటుంబం కొరక ఆయన కుటుంబం కొరక ఎవరు కొరకు చేస్తుండు మన కొరకు చేస్తుండు భారతీయ జనతా పార్టీ నాయకుడు ప్రైమ్ మినిస్టర్ భారతీయుల కొరకు చేస్తుండు ఆయన ఆస్తులు అవసరం లేదు ఉన్న ప్రభుత్వాలు ధరిక రాష్ట్రం ధరిక రాష్ట్రం అని ఏడు లక్షల కోట్లు అప్పులు తీసుకొని కాళేశ్వరంలో కుంభకోణాలు కట్టించి దివాలా తీసిండ్రు అప్పుల పాలు చేసిండు ఈరోజు పోయిన ప్రభుత్వము అప్పుల పాలు చేస్తే కొత్త అయిన చేతిలో చిప్ప ఆ చిప్పలు ఏమి లేవు ఎంతో మన రాష్ట్రం నడుస్తుంది మన గ్రామాలలో ఎంతో అంత వస్తుందంటే ప్రతి ఒక్కటి కూడా మన మోడీ గారు వల్లనే కొండ విశ్వేశ్వర గారు వేదిక కొండ విశ్వేశ్వర గారికి అదేవిధంగా పెద్దలు ముఖ్యమంత్రి బాలశేశ్వర రెడ్డి గారు i मेरे और भाजपा के सांसद के प्रत्याशी डॉक्टर कोंडा विश्वेश्वर रेड्डी के जो सब लोग और आज पाकिस्तान के घर में घुसकर आतंकवादियों का सफाया करने का नहीं सकते मगर उसका बचाव कौ छोड़ेंगे कौए से भी ज्यादा खतरनाक आनंकवादियों का सफाया करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है उसका सम्मान भाइयों बहनों मैं आज राहुल गांधी को सीधा पूछना चाहता हूँ क्या उनके पास एटम बम है तो क्या पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर पीओके उनको उनको देने हमारा है या नहीं अरे देड़ा देड़ा नहीं कह रहे हैं राहुल बाबा कह रहे हैं तेलंगाना वाले और कश्मीर का क्या लेन देन है अरे खड़गे साहब आपसी तेलंगाना वालों को जान नहीं पाए ये हमारे तेलंगाना के युवा कश्मीर के नहीं जान दे सकते हैं कांग्रेस पार्टी कश्मीर में मोदी जी को आपने दूसरी बार प्रधानमंत्री बनाया मोदी जी ने धारा तीन सौ सत्तर को आतंकवाद और नक्सलवाद को समाप्त करने का काम हमारे प्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया प्रधानमंत्री कैसा होना चाहिए 370 को संभालने वाला आतंकवादियों को संभालने वाला या खत्म करने वाला आप जोर से बोलिए प्रधानमंत्री कैसा होना चाहिए आतंकवाद समाप्त को बचाती रही नरेंद्र मोदी जी ने आतंकवाद को मूल समय समाप्त करने का काम हमारे नेता मुझे सच बताना मन से बताना अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए जो जो बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए सत्तर सत्तर साल तक कांग्रेस पार्टी राम मंदिर के मुद्दे को अटकाती रही लटकाती रही भटकाती रही मोदी जी को आपने दूसरी बार प्रधानमंत्री बनाया मोदी जी ने एक पांच साल में ही केस भी जीता भूमि पूजन भी किया और 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा कर कर जय श्री राम सेवल्ल वालों मालूम है आपको क्यों नहीं है नहीं है ना मालूम मैं बताता हूं वो अपनी वोट बैंक से डरते हैं अपनी वोट बैंक से उनकी वोट बैंक कौन है मालूम है ना मालूम है या नहीं है ए जोर से बोलो या नहीं है मजलिस की और उनकी वोट बैंक एक है अरे राहुल बाबा त्रिवेंद्रगढ़ो आप डरते रहिए वो वोट बैंक से हम नहीं डरते हैं नरेंद्र मोदी जी ने न केवल राम मंदिर काशी विश्वनाथ का मंदिर जो औरंगजेब ने तोड़ा था नया बनाने का काम किया महाकाल लोक बनाया और सोमनाथ का मंदिर भी फिर से सोने का बनाने का काम नरेंद्र मोदी जी करे भाई बहनों कांग्रेस पार्टी कभी भी तेलंगाना का विकास नहीं कर सकती पार्टी दोनों एक ही झेले के चट्टे पट्टे मैं आज आपको कहना चाहता हूं आपके माध्यम से हजारों की संख्या के माध्यम से तेलंगाना की जनता को कहना चाहता हूं, अगर कांग्रेस को हटाना चाहते हो बी तो आर एस नहीं हटा सकती कांग्रेस को और मजलिस को केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी हटा सकती है अफवाह मोदी जी को 400 सौ सीटें मिलेगी तो आरक्षण रिजर्वेशन चला जाए अरे भाई रेवंत गारू का झूठ बोल रहे हो मोदी जी के पास इस देश की जनता ने 10 साल से पूर्ण बहुमत दिया है हमने तो कभी रिजर्वेशन नहीं हटाया मगर मैं आपको पूछना चाहता हूं आपने माइनॉरिटी रिजर्वेशन के नाम से मुसलमानों को जो रिजर्वेशन दिया है उससे मेरे एससी एसटी और ओबीसी भाइयों का रिजर्वेशन कटता है रेवन कारू हिम्मत है तो तेलंगाना की जनता को बताओ क्या आप मुस्लिम रिजर्वेशन समाप्त करोगे क्या उनको बताना चाहिए या नहीं बताना चाहिए जो से बोलो बताना चाहिए या नहीं बताना चाहिए वो नहीं बताएंगे मगर मैं बता देता हूँ आप हमारे रेड्डी साहब को जिता लीजिए इस मुस्लिम रिजर्वेशन को हम समाप्त किया जी गलत जगह पे हाथ डाले आदमी करते तो और किसी का करते अब पुलिस इसकी जांच कर रही है ये डर रहे हैं डर है। भाइयों बहनों झूठ के आधार पर चुनाव जीतने वाले लोग जब तेलंगाना का सर्जन हुआ तेलंगाना रेवेन्यू सरप्लस स्टेट था पहले बीआरएस और फिर कांग्रेस पार्टी इस तेलंगाना को अस्सी हजार करोड़ सालाना चुका अपना पड़े मतलब 16 लाख करोड़ का ऋण करने का काम इन्होंने किया है जो तेलंगाना राज्य सरप्लस था इसमें 16 ,000 ,000 चाहता हूं वालों वालो सोलह लाख करोड़ में से आपके गांव में कुछ आया है क्या आया अरे जोर से बोलो आया है जोर से बोलो आया है तो सोलह लाख करोड़ कहा गया जरा बोलो कहा गया और कांग्रेस वाले तेलंगाना की जनता के सोलह लाख करोड़ रुपया चाओ अस्पताल बड़ा 500 बेड का बाद में विकास हो रहा है और अस्सी हजार गरीब माताओं को गैस का सिलेंडर देने का काम नरेंद्र मोदी के लिए किया है भाइयों बहनों मैं अंत में इतना ही पूछना चाहता हूँ ऐसा होने वाला नहीं मगर एक मिनट के लिए मान लीजिए एक मिनट के लिए कि हिंदी स को बहुमत मिलेगा तो उनका प्रधानमंत्री कौन बनेगा कोई है दिखाई पड़ता है चलो ऐसे ने भी एक एक नाम देकर पूछता हूं शरद पवार जी बन सकते हैं क्या जोर बोलना बन सकते हैं ममता बनर्जी बन सकती है स्टालिन जी बन सकते हैं उद्धव ठाकरे बन सकते हैं अब हस्ता जरा भी हंसता मत राहुल बाबा बन सकते हैं क्या अरे आज पड़े यार आप लोग भाई इनके पास प्रधानमंत्री का प्रत्याशी नहीं है एक पत्रकार ने उनको पूछा कि आपका प्रधानमंत्री कौन बनेगा तो इन्होंने कहा एक एक साल बारी बारी बन देश ऐसे चलता है क्या चलता है क्या एक एक साल के प्रधानमंत्री वालों को मैं पूछना चाहता हूं कोरोना आया तो भारत को कौन बचाएगा जवाब दीजिए कश्मीर और आतंकवादियों को कश्मीर को मजबूत करना आतंकवाद को समाप्त करना कौन करेगा बताओ आया तो इसका नेतृत्व कौन करेगा वो बताओ इनके पास कोई प्रधानमंत्री नहीं है भाइयों बहनों मोदी जी ने जी ट्वेंटी भी किया और चंद्रमा पर चंद्रयान भी भेजा भारत को दुनिया का पांचवे नंबर का अर्थतंत्र बनाया और भारत को आगे अगर कोई ले जा सकता है तो केवल और केवल हमारे नेता नरेंद्र मोदी ले जा सकते हैं नरेंद्र मोदी कमल के निशान पर बटन दबाओगे जोर से बोलना भैया दबाओगे हमारे रेड्डी साहब को जिताओगे चार चो पार कराओगे तेलंगाना में दस से ज्यादा सीटों पर कमल खिलाओगे मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाओगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए अंत तक सभी लोग उठा Tchau,